जब मधुमक्खी को खतरा महसूस होता है तो वह इंसानों को डंक मार देती है, लेकिन इंसानों को काटना मधुमक्खी को भारी पड़ जाता है, क्योंकि इंसान को काटने के बाद मधुमक्खी मर जाती है। ऐसा क्यों होता है, आइए चलिए जानते हैं। दरअसल दोस्तों, मधुमक्खी जब हमें काटती है तो वह अपना डंक हमारे शरीर में छोड़ जाती है। मधुमक्खी का डंक उल्टी धारधारी का बना होता है, क्योंकि वह शरीर में आसानी से घुस तो जाता है लेकिन आसानी से वापस नहीं निकलता। जब मधुमक्खी ज्यादा फोर्स के साथ अपने डंक को बाहर निकालने की कोशिश करती है तो उसका डंक टूट जाता है और मधुमक्खी का डाइजेस्टिंग सिस्टम और मसल्स भी बिखर जाता है। उसके डाइजेस्टिंग सिस्टम खराब होने की वजह से वह कुछ समय बाद मर जाती है। दोस्तों, क्या आपको कभी किसी मधुमक्खी ने काटा है? कमेंट करके जरूर बताएं।